गेम तो आज हम दोस्तों गेम खेलने वाले हैं। ये वाला देखिए, बिल्कुल बहुत ही शानदार गेम होने वाला है। इसमें हमने पूरे लेवल 4 हमें चेयर अप करना है। उसके लिए हमें कहाँ सबसे पहले हमें लेनी है एक क्लैम्प। ये जो 4 मशीन की क्लैम्प है हमने ले ली। अब हम 33 पावर में आ गए हैं। 33 पावर में चलिए अब चलते हैं और इसको क्लैम्प कर डालते हैं। लेवल 4 है कहाँ पहले। अच्छा, ये अपग्रेड भी तो करना पड़ेगा। अरे बाबा, ये क्या हो रहा है। अपग्रेड सबसे पहले इसको करेंगे। अपग्रेड नहीं करना। हाँ, अपग्रेड करो इसको। इसमें यार 33 और 2 ये चाहिए थे जो हमारे पास नहीं है, तो अपग्रेड नहीं हो पाएगी। और 250 चाहिए थे। नो नो नो, ये 40 है पर हमारे पास अभी। ये चलिए, इस पैसे से तो हम जीत गए। पैसे से दोस्तों हम जीत गए हैं यहाँ पर। अब हम अपनी मशीन को अपग्रेड कर सकते हैं। देखो ये मशीन लगी हमारी 300। अच्छा, 500 चाहिए यार। 500 नहीं हो पाएंगे। 25 से चाहिए थे तो 33 हैं। ये 2 चाहिए थे। ये क्या है सीजन है। बिना अपग्रेड चलो, बिना अपग्रेड के भी चल जाएगा। ऐसा कुछ रहता है नहीं इसमें। रिसर्च द ब्लॉगर पे चल रहा है सबसे पहले। तो यहाँ चलते हैं। रोड है, बाई रोड जाएंगे। बहुत ही अच्छा गेम है दोस्तों, ज़रूर प्ले कीजिएगा। इसमें देखो दोस्तों, 72 क्वांटिटी बस ले सकते हैं हम, इसलिए 72 लेंगे। और इस भाई को बचा लिया। देखिए, सबसे मेन चीज़ है कि इस भाई को हमने बचा लिया है। अब हम आएंगे वापस और हमें इस भाई को देना है। कहाँ पर देना है, दे दिया हमने इसको। इसको हमने अपने लेवल पर छोड़ के एक और महिला है, महिला मित्र हमारी, उनको करना है हमें हाई। लेकिन सबसे पहले क्या करना है, पैसे दे देने, क्योंकि भर गई है हमारी टंकी, जिससे हमें पैसे भी मिल जाएंगे। ये लोग काम नहीं कर रहे, ये काम बहुत कम कर रहे साले, बहुत नालायक दल्ले हैं। गेट मिल रही नहीं, ये 3 मिनट बाद मिल जाएगी हमें। ये मशीन मिल गई ना हमें, तो हम पूरा पैसा यहाँ का। ये है कहाँ जो एक और ब्लॉक। अरे ऐड ऐड, हर गेम में ऐड बहुत परेशान करती भाई इसको। ये हो जा भाई ऐड कैंसिल। चलिए अब हम जाएंगे आगे। एक और रिसर्च ब्लॉगर बता रही हैं कि आगे हैं वो। चलिए उनको उनको भी हम करते हैं। आते हमने बोल दिया कि हम आएंगे। लेवल 4 का है तो 4 ही तो है। रिपेयर नहीं, रिपेयर नहीं कर सकते। 12 चाहिए, 11 है। यहाँ तक हमें पहुँचना बहुत जरूरी। 72 से पहले पहुँच जाइए। ये हो गया। इन सबको हम ले जाएंगे इस बार। इन सबको पहले तोड़ना है। चलिए मैक्स हो गया। इन रिपेयर भी नहीं हो रहा सारा। इनको अपनी सीमा में हम हद में छोड़ के आएंगे दोस्तों। और हमने अपनी सीमा में इनको एक और छोड़ दिया, अपना कंटेस्टेंट। अब देखिए तो जल्द से जल्द हमारा काम जो है दोस्तों ये हो जाएगा। सबसे पहले तो ये पैसे दे दें इसको 72 से, और इसके ले लिए बाद में लेंगे भाई। दे दे। बिल्डर रूम करना हमें, ए वाला एरिया, ए वाला एरिया करना है। ए वाला एरिया पहले ही करना दोस्तों। हम कहाँ गए, थोड़े ही आगे बचा है। चलिए, पानी अभी नहीं है यार। वेल, इसमें कह रहा 39 मतलब 55 ही चाहिए। ये तो हो गए, 55 और चाहिए। रुक जाओ, इसके 55 के चक्कर में मेरा बाग लगा जा रहा है भाई। तोड़ दे इसी को। उसको नहीं, ये नहीं चाहिए उसको। उसको जो चाहिए वो हमारे पास नहीं है भाई। इन्फेक्शन पंप यहाँ है। अब बताओ, अब मैं कहाँ से ले आऊँ इन्फेक्शन पंप भाई तेरे लिए। ये यार बहुत परेशान करती कसम से। नेट चालू होगा पक्का मेरा। हाँ, नेट ही तो चालू था। ऐड ही परेशान कर रही है। सबसे पहले पंप पानी ले जाना है अपने वहाँ, क्योंकि गार्डन एरिया काफ़ी दिक्कत कर रहा है हमारा। तो हम सबसे पहले ले जाएंगे दोस्तों पानी। पानी भाई, पानी दे दे।
पानी वाला थोड़ी दिक्कत है भाई। क्या है भाई, मेरे को दे दे पानी। कहाँ पहुँच गए गाइस, ये रोड है भाई, रोड आना है हमें। सबसे पहले पैसे देते हैं हम अपने, पैसे के बाद देखते हैं कि 6 आदमी हमारे पास ऑलरेडी हो चुके हैं। बिल्ड रूम तैयार करने के लिए हमें, अच्छा 12 55 55 ही चाहिए। 55, रुक जाओ, 55 चाहिए है। इसको तो मैं बोल दिया कर दे। छोड़ो है। अरे यार इसको है 12 हो गए, 6 हैं। ये पूरे तोड़ दूँ डालूंगा मैं जहाँ जहाँ मिलेंगे। अरे लेवल 4 के हैं सारे। लेवल 2 में करना क्या था? अच्छा इसमें पेड़ कहाँ से लाए यार, पानी लेना है, वो कह रहा पानी लो। बचपन चाहिए ओनली 55, उसमें भी लेवल 2 में है कहाँ है ये? घर है हमारे लायक ही नहीं चाहिए भाई, क्यों परेशान करता है। कहाँ के देख के बताओ गाइस, ये है कहाँ? अच्छा इस साइड है, रुक जाओ इस साइड जाता हूँ। इस साइड है सारा, तोड़ दो इसको। इसको तोड़ने से हमें 55 मिल जाएंगे शायद। हाँ ये भी हमारे बढ़ गए। हाँ इसको भी तोड़ो अभी, इसको अभी, क्योंकि 46 हुए ना। हाँ बढ़िया, ये पूरे तोड़ के हम अपने लेवल 2 को करेंगे कन्फर्म, और उसके बाद आगे बढ़ेंगे। इसके बाद में इसकी अम्मा को बटन मार दूने है मेरे को। 55 57 ले ले, हो गया ये चाहिए नहीं, ये क्या फुल, अरे फुल अप करना। चलो 55 + 12, अब हमें अपना बिल्डअप 2 करना है। बिल्डअप रूम है गया कहाँ, यहीं है, आ जाओ। आता नहीं है भाई, ले लो। ये एरिया 4 मिनट में हो जाएगा तैयार, जब तक हमें क्या करना है, जब तक हमें अपना रूम फायर कर देना है गाइस।